बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम की ताज़ा सूरत में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, बारिशों का नया स्पेल कल से मुल्क को मुतासर करना शुरू हो जाएगा। कल से तूफ़ानी बारिशों के इम्कानात हैं कराची समेत सिंध भर में, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में। इसकी आपको मुकम्मल तफसीलात बताएँगे। उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश करते हैं, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि मौसम की लम्हा ब लम्हा अपडेट अब तक पहुँचाई जा सके। तो दोस्तों, कल 12 अप्रैल 2024 से 20 अप्रैल 2024 तक मुल्क भर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों के इम्कानात हैं और कल से ही इंशाल्लाह गरज चमक के साथ सबसे पहले बारिशों का आगाज़ बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ शहरों से होगा, जिसमें कोयचा, सिब्बी, झलमक्सी, मुस्लिम बाग, आवारा, नौथल, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, इसके अलावा पसनी, गवादर, उमारों के एरियाज शामिल हैं। तुर्बत के तमाम इलाकों में उत्थल, बिल्ला, सिब्बी, सीबुक्सी, झलमक्सी के इलाके शामिल हैं। इसी तरह पेशावर, बनू, कोहार, चासदा, मानसेरा, ऊपरडी, लोअरडी, सवात वैली के इलाके शामिल हैं। एबटाबाद, मुजफ्फराबाद के इलाके शामिल हैं। इसी तरह जितने भी पहाड़ी इलाके शामिल हैं, नौशहरा के इलाके, खैबर के एरियाज शामिल हैं, पारा चनाब के इलाके, इन सभी इलाकों में कल शाम कल रात गरज चमक के साथ तूफ़ानी बारिशों का आगाज़ हो जाएगा, जबकि यही बारिशें कल रात के टाइम सिंध के मुख्तलिफ़ इलाकों में शामिल होंगी, जिसकी वजह से कल से ही कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ़ शहरों में, जिसमें कराची, बदीन ठट्टे, कैटी बंदर, नवाबशाह, हैदराबाद डिवीज़न, जामशोरो, कोटड़ी, सक्खर, चकवा, लाड़काना, दादू मोरो, वाई पांदी के इलाके शामिल हैं। इसी तरह कल शाम या रात के टाइम, ख़ास तौर पर रात के टाइम, यही बारिशें सिंध के साथ साथ पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों में, जिसमें रहीम यार खान, सादिकाबाद, चोलिस्तान, रोजान के इलाके शामिल हैं। बावलपुर, बावलनगर, असरपुर, मुल्तान, लिया, टोबा टेक सिंह, जंग, फैसलाबाद, लाहौर, सियालकोट के इलाके शामिल हैं। कोयचा, इसके अलावा जो खिटे पोतवाल के इलाके शामिल हैं। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरात, गुजरांवाला के इलाके, मियाँ वाली, जेहलम के इलाके, सरगोदा के इलाके, फैसलाबाद के इलाके शामिल हैं। इन सभी इलाकों में भी गरज चमक के साथ अच्छी और तूफ़ानी बारिशें जो हैं हमें कल शाम या रात से शुरू हो जाएंगी। कल रात को यहाँ पर बारिशें शुरू हो जाएंगी। देखें, सबसे पहले ये बारिशें कल को ही यानी कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में शुरू हो जाएंगी और कल रात को ये पंजाब और सिंध में दाखिल होंगी। अगर कल रात को ये दाखिल नहीं होती हैं तो 13 अप्रैल 2024 से ये बारिशें कराची समेत सिंध भर में, पंजाब में ज़बरदस्त तूफ़ानी बारिशों का सबब बनेगा। बारिशों का ये सिस्टम जो होगा इन सभी इलाकों में कल से शुरू होगा और लगातार हर रोज़ की बुनियाद पे ताकतवर बारिशें पाकिस्तान भर में जो है कल 12 अप्रैल 2024 से शुरू होकर 20 अप्रैल 2024 तक मुल्क में लगातार रोज़ाना की बुनियाद पे होती रहेंगी, जिसकी आपको रोज़ाना की बुनियाद पे अपडेट देते रहेंगे। हमारे साथ रहें।